तो इस वीडियो में डिस्कस करेंगे क्वेश्चन को, जो कि रिलेटिव मोशन के रेन प्रॉब्लम्स सेक्शन से उठाया हुआ है। क्वेश्चन को पढ़ते हैं। क्वेश्चन जो है, रेन इज फॉलिंग वर्टिकली एट a speed of 30 meter per second. A woman rides a bicycle with a speed of 10 meter per second in north to south direction. So what is the direction in which she should hold her umbrella? तो अभी क्वेश्चन में ये दे रखा है कि रेन फॉल हो रही है 30 मीटर पर सेकंड से, और एक वुमेन है मान लिया इस डायरेक्शन में, वो 10 मीटर पर सेकंड से, ये 10 मीटर पर सेकंड से राइड कर रही है बाइसाइकिल को। ठीक है, तो अभी आपको निकालना है कि किस डायरेक्शन में वो अपना अम्ब्रेला होल्ड करेगी जिससे वो बच जाए, भीगे ना। ठीक, तो जब भी ऐसा क्वेश्चन आएगा ना कि अम्ब्रेला की डायरेक्शन बताओ किस डायरेक्शन में होल्ड होगा, तो आप ना जैसे यहाँ पे वुमेन होल्ड करेगी अम्ब्रेला, तो जो भी पर्सन अम्ब्रेला को होल्ड कर रहा होगा, ये देखो उसके रिस्पेक्ट में रेन कैसी दिखाई दे रही है। ठीक है, जिसको भी अम्ब्रेला होल्ड करना है उसके रिस्पेक्ट में रेन कैसे दिखाई दे रही है। तो यहाँ पे मैं निकालूंगा वेलोसिटी ऑफ रेन विद रेस्पेक्ट टू वुमेन। तो वुमेन को रेन कैसा अपियर होता है वो देख लेते हैं। तो फॉर्मूला लगा देते हैं रिलेटिव वेलोसिटी का, वेलोसिटी ऑफ रेन माइनस वेलोसिटी ऑफ वुमेन। ठीक है, तो वेलोसिटी ऑफ रेन क्या है, एक एक सेकेंड ना, इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, वेलोसिटी ऑफ रेन प्लस माइनस वेलोसिटी ऑफ वुमेन। ठीक है, तो अभी ये जो वेलोसिटी ऑफ रेन विद रिस्पेक्ट टू वुमेन है, ये इस वेक्टर का और इस वेक्टर का रिजल्टेंट वेक्टर है। तो इसको ड्रॉ करके देखते हैं। तो यहाँ पे वेलोसिटी ऑफ वुमेन है, ठीक है, लेकिन मुझे क्या चाहिए, माइनस वेलोसिटी ऑफ वुमेन वेक्टर चाहिए, और इस तरफ वेलोसिटी ऑफ रेन है। तो इस वाले वेक्टर का और इस वाले वेक्टर का रिजल्टेंट बीच में से कहीं होगा, और यही वेलोसिटी ऑफ रेन है विद रिस्पेक्ट टू वुमेन। इसका मतलब क्या है कि उस वुमेन को रेन कुछ इस डायरेक्शन में, ये जो हमने यहाँ पे प्लॉट किया है ना, ऐसे आते हुए अपेयर करेगी, तो वो अम्ब्रेला किस डायरेक्शन में होल्ड करेगी, ऐसे होल्ड कर लेगी। ठीक है, ये एंगल को मैं थीटा बोल देता हूँ, तो ये भी एंगल थीटा हो जाएगा। तो अभी क्या होगा, और ये थीटा निकाल लेते हैं यहाँ से, टेन थीटा क्या हो जाएगा, आप देखो यहाँ से, ये टेन थीटा दिस अपॉन दिस वेक्टर। तो ये वाला वेक्टर का मैग्नीट्यूड क्या है, ये वाला वेक्टर है वेलोसिटी ऑफ वुमेन, तो वेलोसिटी ऑफ वुमेन 10 दे रखा है, और ये वाला वेक्टर है वेलोसिटी ऑफ रेन, वो 30 दे रखा है। तो यहाँ से आ गया 1/3, तो यहाँ से थीटा आ गया tan इनवर्स 1/3। तो इसका मतलब क्या हुआ कि वो वुमेन वर्टिकल से tan इनवर्स 1/3 एंगल पर अम्ब्रेला को होल्ड करेगी।